2022 गाम्बिया 66 बच्चों की मौत। उज़्बेकिस्तान 2022-23 18 बच्चों की मौत। इंडिया में आ जाते हैं 1972 तमिलनाडु 15 बच्चों की मौत। 1986 बॉम्बे कुछ बच्चों की मौत। 1998 में गुड़गांव में कुछ बच्चों की मौत। और अब रिसेंट 2025 में मध्य प्रदेश और राजस्थान में 15 बच्चों की मौत। इन सारी मौत में एक बात कॉमन है, बच्चों की किडनी फेलियर पाई गई है और सबके पीछे कारण एक कफ सिरप। सब कफ सिरप इंडिया के बने हुए हैं। इंडिया दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है फार्मा का और दुनिया का लार्जेस्ट सप्लायर है। खांसी की दवाई बच्चों की कफ सिरप आमतौर पर सब घरों में रहता है, बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के भी हम आमतौर पर दे देते हैं। आपके घर में बच्चे हैं तो कोई ना कोई कफ सिरप आपके घर में भी जरूर होगा। आखिर क्या था ऐसा इन कफ सिरप में जो बच्चों की जान ही ले गया? प्रिलिमिनरी रिपोर्ट्स बता रही हैं कि बच्चों की पॉइजनिंग हुई है। कैसे आया पॉइजन इन कफ सिरप में और क्यों बार बार ऐसा हो रहा है? दोस्तों, वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि कब किसके साथ ये हो जाए कुछ पता नहीं, लेकिन सही जानकारी होगी तो सही स्टेप लिए जा सकते हैं। मामले को समझने के लिए हमें सबसे पहले समझना होगा कफ सिरप की बनावट बनती कैसे है। किसी भी मेडिसिन में या किसी भी सिरप में एक होता है एक्टिव इंग्रेडिएंट जो कि एक्टिवली डिजीज का ट्रीटमेंट करता है, दवा जिसको बोलते हैं, दवाई है जो उसके अंदर। और दूसरा होता है इनएक्टिव इंग्रेडिएंट जिसे कि बेस सब्सटेंस कहते हैं, जो कि सिरप में आमतौर पर डाला जाता है। आमतौर पर सिरप में ये टेक्सचर और टेस्ट के लिए डाला जाता है, जैसे कि ग्लिसरीन, प्रोपिलीन ग्लाइकोल, सोर्बिटोल वगैरह। ये दवा में इनएक्टिव होते हैं, इनका कोई असर नहीं होता, लेकिन दवाई की बनावट, स्वाद, घोलने की क्षमता के लिए ये सब इंपॉर्टेंट है। और एक बात उठती है कि बच्चे ही क्यों मारे जा रहे हैं? तो दोस्तों, सिरप जो है वो आमतौर पर बच्चों के लिए बनाए जाते हैं क्योंकि छोटे बच्चे टैबलेट नहीं ले पाते और ये बेस सब्सटेंस डालकर सिरप को मीठा कर दिया जाता है कि बच्चे आराम से ले पाए। ग्लिसरीन का टेस्ट मीठा होता है। आपने देखा होगा सिरप जो है, बच्चों के सिरप खासतौर से बहुत थिक और चिपचिपे से होते हैं। ये ग्लिसरीन की वजह से ही होता है। ये ग्लिसरीन, प्रोपिलीन ग्लाइकोल, सोर्बिटोल बिल्कुल हार्मलेस है, इनका कोई नुकसान नहीं होता शरीर पर। लेकिन अभी जो रिसेंट डेथ हुई है कफ सिरप की वजह से, उनमें एक पॉइजन पाया गया है, डीईजी या ईजी, यानी डाइथाइलिन ग्लाइकोल या इथाइलिन ग्लाइकोल। डाइथाइलिन ग्लाइकोल एक हाईली टॉक्सिक सॉल्वेंट है जो कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में यूज होता है, जैसे पॉलिस्टर रेजिन बनाने में, प्लास्टिसाइजर बनाने में, एंटी फ्रीज बनाने में काम आते हैं। ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री में लुब्रिकेंट और फिनिशिंग एजेंट के काम आते हैं। ये एक पूरी तरह से इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट है और पॉइजनस होता है। ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए बिल्कुल भी नहीं है। फार्मा इंडस्ट्री में इसकी कोई जगह नहीं है, कोई काम नहीं है। लेकिन अगर कोई गलती से इसको खा ले तो उसका एक्यूट किडनी फेलियर हो सकता है। उसकी किडनियां काम नहीं करेंगी, उसका पेशाब बंद हो जाएगा, वॉमिटिंग हो जाएंगी और वो कोमा में भी जा सकता है। छोटे बच्चे, कम इम्यूनिटी वाले लोग या जो पहले से बीमार हैं, कमज़ोर हैं, उनमें इसका असर बहुत तेज़ और घातक होता है। बहुत जल्दी असर ये केमिकल दिखाता है और कुछ ही दिनों में मौत हो जाती है। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर ह्यूमन कंजम्पशन के लिए नहीं है तो फार्मा इंडस्ट्री में इसका जब कोई काम नहीं है तो सिरप के अंदर ये पहुंचा कैसे? ये सबसे बड़ा सवाल है दोस्तों। मैन्युफैक्चरर जानबूझकर इसे कफ सिरप में या किसी और सिरप में नहीं मिलाता क्योंकि इस केमिकल की कफ सिरप में प्रेजेंस का मतलब है कि बच्चों की डेथ। और कोई भी मैन्युफैक्चरर ऐसा काम नहीं करेगा कि उसकी बनाई मेडिसिन का इतना फैटल साइड इफेक्ट हो। उसकी कंपनी बंद हो जाएगी, उसका बिजनेस चौपट हो जाएगा। असल में कफ सिरप में ग्लिसरीन या प्रोपिलीन ग्लाइकोल इनएक्टिव बेस की तरह यूज किया जाता है, उसको थिक बनाने के लिए, उसको मीठा बनाने के लिए। ये केमिकल कलरलेस, ऑर्डरलेस और मीठे होते हैं। और दूसरी तरफ डीईजी जो पॉइजन है एक तरह का, वो भी कलरलेस, ऑर्डरलेस और मीठा होता है, लेकिन बहुत सस्ता होता है। सस्ते वाली बात पे आप दोस्तों गौर कीजिए क्योंकि प्रॉब्लम यही होती है। यहां हाई मार्केट कंपटीशन, प्रॉफिट के लालच के चलते और सप्लायर धोखे से ग्लिसरीन की जगह इंडस्ट्रियल ग्लिसरीन जिसमें डीईजी होता है उसकी सप्लाई कर देता है क्योंकि सस्ता पड़ता है। या सीधा सीधा कई बार तो ऐसा भी पाया गया कि डीईजी ही सप्लाई कर दिया गया है। और मैन्युफैक्चरर कहां गलती करता है? बिना क्वालिटी चेक किए उसे यूज कर लेता है, देखकर फर्क पता नहीं चलता। या चाहे मैन्युफैक्चरर ने जानबूझकर कुछ नहीं किया, लेकिन क्वालिटी चेक ना करना, वो भी जब जब पास्ट में ऐसे घातक एक्सपीरियंस रहे हो और छोटी सी गलती की वजह से किसी की जान जा सकती हो, तो मैन्युफैक्चरर की नेग्लिजेंस के लिए उसे क्रिमिनल लायबिलिटी उसकी बनती है।
कॉस्ट कटिंग, लो प्रोडक्शन टाइम, प्रॉफिट के चक्कर में ऐसी नेग्लिजेंस की वजह से सबसे पहले मैन्युफैक्चरर को ही पकड़ना चाहिए। लेकिन अभी क्या हुआ, जिस डॉक्टर ने ये मेडिसिन, ये सिरप रिकमेंड किया था यानी प्रिस्क्राइब किया था, उसे ही अरेस्ट कर लिया गया है। जबकि डॉक्टर का मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग में, सप्लायर की सिलेक्शन में, क्वालिटी कंट्रोल में कोई रोल नहीं होता। बेस सब्सटेंस चूज करने में कोई रोल नहीं होता कि ग्लिसरीन यूज करना है या डीईजी यूज करना है। फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया मेडिकल एसोसिएशन और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने भी डॉक्टर के लिए सपोर्ट एक्सप्रेस की है और अरेस्ट के अगेंस्ट स्टेटमेंट इशू की है। आईएमए ने कहा है कि डॉक्टर की अरेस्ट रेगुलेटरी बॉडीज जिनकी लाइसेंसिंग की जिम्मेदारी होती है और कंसर्न फार्मास्यूटिकल कंपनी जिन्होंने मैन्युफैक्चरिंग की है, उनसे ध्यान भटकाने के लिए, और जो कि असल मेन मौते के लिए जिम्मेदार है, उनसे ध्यान भटकाने के लिए डॉक्टर की गिरफ्तारी की गई है। लेकिन डॉक्टर एक आसान टारगेट, तो उसे ही बलि का बकरा बना दिया गया। जबकि इसमें जिम्मेदारी बनती है लाइसेंसिंग अथॉरिटी की, इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट की, ड्रग कंट्रोलर की, मैन्युफैक्चरर की, सप्लायर की। इंडिया में बार बार ऐसे केस सामने आए हैं, यहां तक कि जो सिर्फ एक्सपोर्ट किए गए उन देशों में भी बच्चे मारे गए। डब्ल्यूएचओ ने इंडियन कंपनीज को फटकार लगाई। इन्वेस्टिगेशन में कई तरह की नेग्लिजेंस पाई गई, क्वालिटी कंट्रोल कंप्लायंस सही नहीं पाए गए। कई देशों ने इंडियन सिरप बैन कर दिए हैं। थोड़े मुनाफे के चक्कर में, सस्ता बनाने के चक्कर में सिर्फ बच्चों की जान ही नहीं गई, बल्कि वर्ल्ड ओवर इंडियन फार्मा की इमेज पे भी धब्बा लगा है। हमारे घर में ही बच्चे हैं। अब अगर बात करें कि हम या हमारे आसपास के लोग इस घटना का शिकार ना हो, तो ज़रूरी है कि अच्छी एस्टेब्लिश्ड ब्रांडेड सिरप का ही इस्तेमाल करें, वो भी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के साथ। बच्चे अगर नॉन सिरप मेडिसिन यानी टैबलेट ले सके तो बढ़िया है, लेकिन फुल प्रूफ कोई चीज़ नहीं है। आम इंसान इसमें ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता। वो पता नहीं लगा सकता कि बच्चे को चम्मच में जो दवा दी जा रही है वो दवा है या जहर। ये काम हमारी गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ का है, लाइसेंसिंग अथॉरिटीज़ का है, ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटीज़ का है, जो टाइम टाइम पर सख्ती से जांच करें। ये डिपार्टमेंट इसीलिए होते हैं, इनके भरोसे ही हम लोग बिना कुछ सोचे बस ढक्कन खोला और दवा ले ली। आम इंसान एक एक मेडिसिन की जांच लैब से खुद नहीं करवा सकता। इनकी लायबिलिटी फिक्स होनी चाहिए और नेग्लिजेंस के चलते सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। वैसे तो उम्मीद कम है, फिर भी आम आदमी उम्मीद के अलावा और कर भी कह सकता है कि ये आखिरी ऐसी घटना हो। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की लापरवाही की वजह से, मैन्युफैक्चरर और सप्लाई के हाई प्रॉफिट, कॉस्ट कटिंग की वजह से किसी और का घर सूना ना हो। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग जागरूक हों और किसी के साथ ऐसी घटना ना हो। फिर मिलेंगे दोस्तों, आपका दोस्त एडवोकेट विपिन कुमार। नमस्कार।